नाइस। आरजीबी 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 आरजीबी। तो अगर आप लोग भी मेरी तरह आरजीबी के बिना नहीं जी सकते तो आप लोग बिल्कुल सही जगह पे आए हो, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले हैं एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाले MK700V2 आरजीबी कीबोर्ड का। एंड इसका प्राइस सिर्फ 700 रुपीज है। वैसे मैंने इसको 600 रुपीज में परचेस किया था कुछ दिन पहले, कुछ ऑफर चल रहा था उसमें। तो बॉक्स के अंदर आप लोगों को कुछ इस तरह का कीबोर्ड देखने को मिलेगा, साथ में कुछ कागज पत्तर और एक छुटकू सा टाइप सी अडेप्टर, जिसकी मदद से आप इसको अपने स्मार्टफोन से भी कनेक्ट कर सकते हो और टाइप सी वाले लैपटॉप से भी कनेक्ट कर सकते हो। तो ये एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला वायर्ड आरजीबी मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, जो देखने में खूबसूरत तो है ही बट परफॉर्मेंस में भी कम नहीं है, क्योंकि ये एक 10 की लेस 80% साइज वाला कीबोर्ड है, जो कि नॉर्मल कीबोर्ड से आप देख सकते हो यहाँ पे 10 कीज कम होती हैं। सो अगर आप एक कॉम्पैक्ट सेटअप बनाना चाहते हो तो उसमें आपका काफी अच्छा लगेगा ये। सो इफ वी टॉक अबाउट द फीचर्स, इसमें आपको 6 एंटी घोस्टिंग कीज मिल जाती हैं, जो कि गेमर्स एंड फास्ट टाइपिस्ट्स के लिए काफी अच्छा होगा। इसमें आपको सिंगल आरजीबी प्रीसेट मिलता है, बट फंक्शन की प्लस पेज अप और पेज डाउन बटन का यूज करके आप इसकी आरजीबी लाइटिंग को ज्यादा या कम कर सकते हो, ब्राइटनेस कम और ज्यादा कर सकते हो। इसमें आपको मैकेनिकल कीबोर्ड के तरह ही जो है वो क्लिकी साउंड मिल जाता है। तो मैं आपको यहाँ पे सुनाता हूँ कि मैकेनिकल कीबोर्ड में एंड इस वाले कीबोर्ड में साउंड में कितना डिफरेंस है, आप खुद यहाँ पे सुनो। अब मैकेनिकल वाला का साउंड सुनो। प्लस इसमें आपको बहुत सारे फंक्शन कीज के साथ शॉर्टकट्स मिल जाते हैं। सो अगर बजट में रहते हुए अगर आपको कैजुअल गेमिंग करना है, कैजुअल टाइपिंग वगैरह करना है, नॉर्मल यूज करना है, प्लस आरजीबी के भी मजे चाहिए आप लोगों को एंड लुक भी काफी अच्छा चाहिए, देन यू कैन गो फॉर इट। बाकी आपको 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है, साथ में आपको एंटी स्पोर्ट्स का भरोसा मिल जाता है, बिकॉज ऑलरेडी मैं एंटी स्पोर्ट्स का ही मैकेनिकल कीबोर्ड यूज कर रहा हूँ। सो आई नो कि यहाँ पे एंटी स्पोर्ट्स इज अ ब्रांड जहाँ पे हम लोग ट्रस्ट कर सकते हैं। सो अगर आपको ये कीबोर्ड लेना है, यू विल गेट द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन।